3 यूजलेस मॉडिफिकेशन एसेसरीज जो हर वो छपरी राइडर करता है। वेलकम टू 99.9 डेज चैलेंज। तो नई बाइक लेते ही सबसे पहले वो नंबर प्लेट को हटवा के और नंबर प्लेट जस्ट सीट के नीचे लगवा देते हैं, जिसको वो जब मर्जी फोल्ड कर सके। छुपाने की जरूरत उन्हीं को पड़ती है जो कोई गलत काम करता है। इससे उनको फायदा तो कुछ नहीं होता, पर नुकसान बहुत ज्यादा होता है। इससे ना वो अपनी फैमिली को बैठा सकते हैं, बारिश में छिट्टे भी उन्हीं पर पड़ते हैं, और पुलिस से बचने का सबसे बड़ा मेन रीजन है वो। सेकंड थिंग, बैक टायर्स को और भी चौड़ा लगवा लेना। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि टायर चौड़ा कराने से क्या क्या दिक्कतें आती हैं, बट इन लोगों को ये बातें नहीं पता होती हैं। वैसे तो कंपनी भी टायर वाइड ही देती है, बट इनको और भी वाइड चाहिए होता है, जिसकी वजह से ये लोग चेंज करवा लेते हैं। थर्ड थिंग, साइड मिरर को हटवा के ये लोग छोटे छोटे मिरर्स लगवा लेते हैं, जो कि प्रैक्टिकलिटी तो जीरो होती है, पर इनको देखने में कूल लगता है, इसलिए लोग चेंज करवा लेते हैं। करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।